Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट 7 जिले में आसूची आउ एक भयंकर लघुचाप। आज 16 जिला को प्रबल वर्षा नहीं बेले राज्य में अति प्रबल वर्षा। तेज आगामी 5 दिन पर्यंत सावधानता जहाँकि सतर्क सूचना जारी करिछि पाणीपाग विभाग। जानिबा केउं सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछोंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेज सारा राज्य में वर्षा जारी रही उपकूल उत्तर दक्षिण पश्चिम सबुठी जारी रही वर्षा। आगामी 4 दिन धरी राज्यर समस्त जिले में हाल्का मध्यम धरण वर्षा हो पारे। 6 और 7 तारीख बेलू किसी जिले में अति प्रबल वर्षा होगा नहीं पूर्वानुमान कर भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ उपर एक गुरुचाप बलय सक्रिय रही बेले उत्तर बांग्लादेश और पार्श्ववर्ती अंचल उपर घूर्णिबलय सक्रिय रही। यह प्रभाव में ओडिशा आगामी 5 दिन पर्यंत वर्षा लगी रही। मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा अनुगुल संबलपुर बरगढ़ मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति आदि जिला को येलो वार्निंग जारी कर मौसुमी सीजन में एजाएं राज्य में 26% नियंत्रित वर्षा होती। अन्यपटे आसंता जुलाई 7 तारीख में बंगोपसागर एक लघुचाप सृष्टि होवार संभावना नहीं पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। यार प्रभाव में दक्षिण ओडिशा रे प्रबल वर्षा होवार संभावना रही। आंध्र प्रदेश में प्रबल वर्षा हो पारे और जुलाई 7 तारीख पर्यंत राज्य में नियंत्रित वर्षा हेबो। आसंता सप्ताह राज्यर अधिकांश स्थान में मोट वर्षा 50 ରୁ 60 मिलीमीटर रहिबो। जुलाई प्रथमार्धरे राज्य में वर्षा परिमाण 25% नियंत्रित रहिबो बोली पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। तेबे प्रबल वर्षा नहीं ओडिशा रे 16 जिला को येलो अलर्ट जारी कर जाइछि। भुवनेश्वर और कटक समेत ओडिशा रे 16 जिला को येलो अलर्ट जारी करिछि पाणीपाग विभाग। तेज आज राति सुधा किसी स्थान में हाल्का मध्यम धरण वर्षा नहीं अलर्ट जारी कर पाणीपाग विभाग। यह जिला रही खोर्धा भुवनेश्वर कटक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर अनुगुल ढेंकानाल पुरी केन्दुझर मयूरभंज रायगड़ा गंजाम कलाहांडी बलांगीर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा और बरगढ़।